हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बनाने जा रहे हैं बेस्ट ब्रेड काढ़ा रेसिपी। इसके बारे में हम आपको डिटेल से बताएंगे। अभी हम जा रहे हैं ज़रा उसकी पत्तियाँ और तुलसी की पत्तियाँ तोड़ने, ये भी हम उसमें डालेंगे। और भी कई चीज़ें हैं जो मैं काढ़े में डालूँगी और मैं आपको दिखाऊँगी। इसको 15 मिनट तक ढक के पकाना है, फिर इसको सेवन करना है, मतलब इसको पीना है। तो आइए पहले हम तोड़ेंगे ज़रा उसकी पत्तियाँ और तुलसी की पत्तियाँ। ये हमारा जराकुश का पेड़, जिसे हम लेमन ग्रास भी बोलते हैं। इनकी पत्तियां मैं तोड़ लूँगी। ये देखिए, मैंने पत्तियां तोड़ ली हैं। अब मैं तोड़ूँगी तुलसी की पत्तियां। ये हमारा तुलसी का पेड़। दोस्तों, ये देखिए, हमने तुलसी की पत्तियाँ और जराकुश की पत्तियाँ तोड़ ली हैं। अब हम चलते हैं अपने किचन में और बनाते हैं एक वर्ल्ड बेस्ट काढ़ा रेसिपी। तो अभी हम आ गए हैं अपने किचन में। मैंने एक प्लेट ली है, इसमें मैं ये जराकुश की पत्तियाँ और तुलसी की पत्तियाँ धुल के रख लूँगी। ये देखिए, धुल के रख ली हैं। और यहाँ पर मैंने लिए हैं कुछ लौंग और काली मिर्च। इसको मैं इमाम दस्ते में डाल दूँगी। और ये देखिए, मैंने लिया है अदरक का टुकड़ा। इसको भी मैं इमाम दस्ते में डाल के इन तीनों चीज़ों को अच्छे से कूट लेंगे। देखिए, हमारी तीनों चीज़ें अच्छे से कूट चुकी हैं। अब हम गैस पे चढ़ाएंगे फ्राई पैन और फ्लेम को ऑन करेंगे। फ्राई पैन हमने चढ़ा दिया है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। हमने 2 गिलास लिया हुआ है। इसमें हम डालेंगे गेहूं। जराकुश और तुलसी की पत्तियाँ, और ये जो हमने काली मिर्च, लौंग और अदरक को कूट के रखा था, इसको भी डाल देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे चाय की पत्ती। ये देखिए, मैं इसमें चाय की पत्ती डाल रही हूँ। अब मैं इसमें डालूँगी गुड़। मैंने आज चीनी का इस्तेमाल नहीं किया है, गुड़ ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, तो मैंने इसमें गुड़ भी डाल दिया है। अब हम इसको लो फ्लेम पर ढककर पकाएंगे। 10 से 15 मिनट के लिए पकाएंगे लो फ्लेम पे। ध्यान रहे दोस्तों, फ्लेम को तेज़ नहीं करना है, वरना ये जल जाएगा। ऐसे मैंने कर दिया है और फ्लेम को कर दिया है लो। काढ़ा हमारा यहाँ बन रहा है। दोस्तों, अगर आपको खांसी आ रही है तो मेन दवा यही है कि आप देसी काढ़ा बनाइए। तो मैंने सोचा कि मैं काढ़ा बनाऊँ, देसी काढ़ा।
वर्ड पेस्ट काढ़ा, ये मेरे डैडी की रेसिपी है। तो देखिए बनकर कैसा तैयार होता है। मिलते हैं हम आपसे 15 मिनट बाद। तो देखिए दोस्तों, हमारा काढ़ा बनकर तैयार है। चलिए अब इसे हम छान लेते हैं ग्लास में। दोस्तों ये देखिए हमारा काढ़ा बनकर तैयार है। हम इस काढ़े को पीते हैं, फिर बनाते हैं सैंडविच की रेसिपी जो हम आपके साथ शेयर करेंगे। आइए दोस्तों, हम आपको बताते हैं कि सिंपल तरीके से सैंडविच कैसे बनाएं। मैंने 5 तरीके से सैंडविच बनाए हैं, आप भी देखिए कैसे बने। सैंडविच बनाने के लिए मैंने यहाँ पर यूज़ किया है सॉस, कटा हुआ टमाटर, कटा हुआ प्याज, काली मिर्च, दूध की मलाई, और मैंने यहाँ पर यूज़ किया है आलू की भुजिया जो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। और मैंने अभी कचौड़ी बनाई थी, उसका स्टफिंग रखी हुई थी, तो मैंने उसे भी सैंडविच में यूज़ किया है। तो आइए दोस्तों मिलकर बनाते हैं और बाद में टेस्ट करते हैं इसका टेस्ट कैसा है।
दोस्तों ये देखिए हमारे सैंडविच बनकर तैयार हैं। आप भी बनाइए और हमें कमेंट करके बताइए कि कैसे बने। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।